ये है वंतारा, गुजरात के जामनगर में स्थित एक 3000 एकड़ में फैली एनिमल रेस्क्यू सेंटर, जिसे वर्ल्ड की लार्जेस्ट प्राइवेटली ओन्ड जू होने का भी किताब हासिल है। मात्र 12 साल के बच्चे के मन में उपजा एक अविश्वसनीय सोच, जो आज 2000 से भी ज्यादा जानवरों और लगभग 25 लाख से भी ज्यादा पेड़ पौधों के लिए घर बन चुका है, जहाँ जानवरों को MRI, CT स्कैन, एंडोस्कोपिक रोबोटिक सर्जरी जैसी एडवांस फैसिलिटीज प्रोवाइड करने वाला वर्ल्ड का वन ऑफ द लार्जेस्ट एनिमल हॉस्पिटल्स मौजूद है। आपको बता दें कि इस खूबसूरत फाउंडेशन की स्थापना करने वाला वो बच्चा और कोई नहीं बल्कि अनंत अंबानी है, जिन्होंने सनातन धर्म से सीख लेते हुए बचपन से ही जानवरों की सेवा की है। जो हिंदू धर्म में यही किया जाता है कि हर एक भगवान का सबसे प्रिय जानवर होता है, तो उस हिसाब से मैंने किया कि जानवर का सेवा बहुत जरूरी था।